मध्य प्रदेश रे ब्यान हैला कफ सिरप। मध्य प्रदेश रे कफ सिरप पी 14 शिशु मृत्यु घटना रे प्रेस्क्रिप्शन करिथिबा डाक्टर को गिरफ करिछि पुलिस। शनिवार राति रे प्रवीण सोनी को गिरफ करिछि पुलिस। मृत होइतबा शिशु को पई प्रेस्क्राइब करिथिले प्रवीण। डाक्टर को विरोध रे थाना रे मध्य मामला रुजु होइथिला। कफ सिरप मामला रे एक्शन रे केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय समस्त राज्य सह केंद्र स्वास्थ्य सचिव बैठक मध्य करिवे। बैठक रे उपस्थित रहिबे समस्त ड्रग्स कंट्रोलर। मध्य प्रदेश रे कफ सिरप को बैन करा जाइछि। कफ सिरप पी 14 जन शिशु मृत्यु घटना रे जे प्रेस्क्राइब करथिले से डाक्टर को गिरफ करिछि पुलिस। शनिवार राति रे प्रवीण सोनी को गिरफ करिछि पुलिस एवं से शिशु मानक पई प्रेस्क्राइब करथिले प्रवीण। डाक्टर को विरोध रे थाना रे मामला रुजु होइथिला। कफ सिरप मामला रे एक्शन रे वर्तमान केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय समस्त राज्य सह बैठक करिवे केंद्र स्वास्थ्य सचिव। बैठक रे समस्त ड्रग्स कंट्रोलर मध्य उपस्थित रहिबे। जो भाव में घटना सामना को आसीथिला मध्य प्रदेश रु एवं लगातार भाव में 14 शिशुंकर मृत्यु घटना सामना को आसीबा परे तदंत कला परे जो कथा जना पड़िला ताहा निहाती भाव में चांचल्यकर थिला जे प्रेस्क्रिप्शन रे जो दिया जाइछि कफ सिरप से कफ सिरप जोगु पिला मानकर मृत्यु होइछि। सेतिपाई एक्शन मोड रे अछंती वर्तमान सरकार एवं शनिवार राति रे प्रवीण सोनी को गिरफ करा जाइछि। प्रवीण सोनी सेही शिशु मानकु कफ सिरप प्रेस्क्राइब करथिले। सहयोगी प्रज्ञा अछंती हम सब फोन लाइन रे। प्रज्ञा सविशेष तथ्य बुझा चाहिए नहीं देखो कफ सिरप को लेकिन बर्तमान सारा देश में बर्तमान चांचल्य घटी कहीं बर्तमान कफ सिरप पीकी 18 जनकर मृत्यु हो सारा 14 जनकर मध्य प्रदेश आउ 4 शिशु राजस्थान तेणु 18 जनक मृत्यु पर ये सारा देश में गोटे प्रकार अलर्ट होती। आज केंद्र सरकार पक्षर बैठक डकाई सबू राज्य सहित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग रे बैठक होगा एने की अलर्ट जो अच्छी जो एक्शन भी नि पारे कौन घटना घटी पूर्व घटना जानवा कौन हो मध्य प्रदेश जो गोटे कफ सिरप जो कंपनी अच्छी जो श्रेष्ठन फार्मास्यूटिकल्स सी हूँ मैन्युफैक्चर करी जो कोल्ड ड्रिंक्स कफ सिरप को और कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप पीकी ही 18 जनकर मृत्यु होती। तमिलनाडु हूँ तमिलनाडु बेस हूँ कंपनी जी कफ सिरप को तैयारी करथिला आउ मैन्युफैक्चर करथिला किंतु यार बिक्री किंबा यार जो प्रचलन जो चलता ये मध्य प्रदेश से ही राजस्थान में ही मध्य प्रदेश में जो डाक्टर या लिखी प्रेस्क्राइब करथिले छुआ को यही कफ सिरप खाइबा पई मान नेबा पई ये तांकू आज गिरफ करा सरलानी आ डॉक्टर होचंदी डॉक्टर प्रवीण सोनी तांको ना आ जहाँ विश्व टीवी स्क्रीन देखुं फोटो बर्तमान देखुं बर्तमान गिरफ भी करा सारी तेज घटना घटी या जो कफ सिरप टेस्ट कराई से टेस्ट रे 48% पाखापाखि डाई एथिलीन ग्लाइकोल ये यार परिमाणटा मिलता अर्थात ये एते टॉक्सिक ये किडनी खराब करदेवार यार नजर रही तो ये सब रिपोर्ट रे मिलता 48% पाखापाखि ये कफ सिरप अच्छी जार परिणाम परिणामटा 1% पाखापाखि रहा कथा जो शिशु जो दि जाए कि तार परिणाम के 48% मिली जो किडनी फेलियर होती पिला परवर्ती समय मृत्यु भी होती जहाँकि संख्या 18 पहुंच सारा तो ये घटना घटवा पर सारा देश में बर्तमान कफ सिरप को लेकिन गोटे अलर्ट होती लोकों मन में बर्तमान डर सृष्टि होती कफ सिरप पीवा द्वारा छोट छोट शिशुंर बर्तमान मृत्यु घटुची। तो बर्तमान मध्य प्रदेश में भी कफ सिरप को बैन करा सरलानी परवर्ती समय राजस्थान में भी या खूब शीघ्र एक्शन नि पारे। अच्छा ये संख्या वर्तमान बढ़ी पारे एक कथा नहीं कि अनुमान करा जाउछि। गोटे पटे जेतेबेले केंद्र स्वास्थ्य सचिव समस्त राज्य सह बैठक करिवे समस्त ड्रग्स कंट्रोलर मध्य बैठक रे उपस्थित रहिबे आगामी समय रे गोटे कड़ाकड़ी एक्शन विभिन्न राज्य पई एक्शन नामा निर्देशावली सामना को आसी पारे कि प्रज्ञा निश्चित भाव में सामना को आसवा दरकार कहीं कफ सिरप जो अच्छी केते परिमाण कौन रहा दरकार आवश्यक जिनस ताकू सठिक भाव में से लेवलिंग हवा दरकार से जो कफ सिरप उपर तार प्रॉपर हूँ चेकिंग हवा हवा दरकार ड्रग कंट्रोलर द्वारा कहीं कफ सिरप रे कहार परिणाम केते रोचे ये साधारण लोक जानी पारती ना ये जी कफ सिरप तैयारी करुच्ची मैन्युफैक्चर जी सी देखो परवर्ती समय जो कंट्रोलर रही ड्रग कंट्रोलर सी चेक रे करिवो किंतु जो लोकों पाखे पहुंचुची एवं विषाक्त अंश पाखापाखि 48% रोचे जहाँकि जीवन गलानी या निश्चित भाव में गोटे कड़ा कार्यानुष्ठान आवश्यकता अच्छी कहीं पूर्व भी देखीचु आम कटक भी अनेक सारा नकली कफ सिरप जबत होती कि अनेक जन गिरफ होते तेणु कफ सिरप को लेकिन सब जो गोटे ताहा समस्त आशंका बढ़ी दूसरी चिंता बढ़ी दूसरी केमती ठंडा हेले ज्वर हेले काश हेले कफ जमीगले लोक साधारणतः कफ सिरप नहीं था कि सी सब जीवन नौ आज लोकों मन में बर्तमान आतंक सृष्टि होती डर सृष्टि होती निहाती भाव से भयर बर्तमान निवारण करने केंद्र सरकार एक्शन मोड को आने की कड़ाकड़ी बैठक में आलोचना करा किछि गोटे निर्दिष्ट निष्कर्ष पहुंचा जाई पारे। धन्यवाद प्रज्ञा सविशेष अपडेट पाई।